सो गाइस वेलकम टू यूट्यूब चैनल शॉर्टकट चैनल। आप सभी स्वागत है, फेसबुक पेज में स्वागत है आप लोगों को। मैं आ चुका हूँ महाराज का मेला, आप लोग दिखाते हैं कितना ज़बरदस्त लगा है। फिलहाल 5 दिन हो चुका महाराज का मेला बीते हुए। आज 23 तारीख का मेला था, तो आज हो गया 27 तारीख, समझो 3 दिन या 4 दिन होगा मेला। तो देख रहे हैं आप लोग, ये बहुत यहाँ पे बहुत 2 साल पहले मौत कुकुआ आता था, सर्कस आता था, बहुत सारे मेला में बहुत कुछ आता था। तो अब मेला भी बहुत लोग देखने नहीं आते हैं। फिलहाल जो भी आए हैं 2-4 दिन हो चुका, तो हम आप लोगों को दिखाते हैं। फिलहाल जो भी है सामने आप लोग के बीच में है, देखिए और एंजॉय लीजिए। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो भी महाराजन के मेला में आते हैं, बहुत ज़बरदस्त मेला लगता है। उधर बहुत लगा है, उधर 10 रुपये वाला सामान बेचाता है। और ये पहले बहुत सारे झूला आते थे, अब 1 झूला आए हैं। इधर सर्कस लगता था, इधर मौत का कुआं लगता था, जो मोटरसाइकिल चलाया जाता था। वो बोलोरो भी स्कॉर्पियो पे चलाया जाता था, पर वो कुली गाड़ी नहीं आए। जो भी आया है आप लोग के सामने है, तो आप लोग बहुत आए हैं। सिर्फ ऐसा मेला में, झंडा मेला में सिर्फ ऑर्केस्ट्रा सबसे ज़्यादा चलता है। ऑर्केस्ट्रा आता है, ऑर्केस्ट्रा लोग देखने आते हैं। फिलहाल जो भी है आप लोग सामने दिखाने वाला हूँ। और इधर ये जो खेला हो रहा है, इसमें 20 रुपये लगा है। छोटा छोटा बच्चा के भी 20 रुपये लग रहे हैं। इधर देखिए नाव है, वो सब 50 से 60 रुपया है। तो आपसे भी कहना चाहते हैं कि आप लोग महाराज में आते हैं तो एक बार महाराज में मोनिया बाबा के मेला में आकर एक बार मेला के आनंद लीजिए, जो भी अपने सामने दिखाते हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो भी कोई मेरा वीडियो देख रहे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं, तो आप लोग ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर करते रहिएगा। और जो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं, तो हम उसको फॉलो करते रहिए। और आप लोग के अच्छा सा ब्लॉगर में दिखाता रहूँगा। जो भी पहले दूसरा वीडियो बनाते थे, अब दूसरा वीडियो बनाते हैं। तो जो भी सामने आप लोग आते हैं तो दिखा रहे हैं। तो देखिए इधर क्या हो रहा है। तो मैं आप लोग से ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग मुझको सपोर्ट करते रहे दिल से। और इतना ही आप लोग का आगे देखते हैं, आगे दूसरा ब्लॉगर आएगा। दूसरा ब्लॉग अब आने वाला है 2-3 दिन के बाद। पटेरी बाज़ार मेला लगने वाला है, आप लोगों को बीच दिखाएंगे। जो भी इधर मेरा छोटा भतीजा खेल रहा था, इसलिए आप लोग वीडियो बना के दिखा दे रहा हूँ। तो आप लोग